वाओ। ओह नो, मेरे तो सारे टायर किसी ने चुरा लिए। अब तो मुझे नए टायर लगवाने पड़ेंगे। चलो मैं वर्कशॉप चलता हूँ। अरे ये कौन सी वर्कशॉप है? यहाँ तो बहुत ही ज़बरदस्त गाड़ियाँ खड़ी हैं। कौन है इस वर्कशॉप में? ये किसकी वर्कशॉप है? चाचा। तुम की है? हाँ। क्या नाम है तुमका? इब्राहिम। इब्राहिम। आजा। इब्राहिम, मैंने सुना है तुम बहुत ज़बरदस्त गाड़ी रिपेयर करते हो। जल्दी जल्दी आजा। मेरे सारे टायर किसी ने चुरा लिए हैं, क्या तुम मेरे टायर लगा दोगे? हाँ। चलो लगा दो, मुझे नया कर दो दोबारा से। ये तो बहुत ही ज़बरदस्त कार्स हैं। ये तो मैक्वीन कार है जो कि फिल्मों में आती है। 95 नंबर है इसका, बहुत ज़बरदस्त, बहुत तेज़ भागती है। और ये बीच वाली वाइट वाली कार कौन सी है इब्राहिम? ये पुरानी है। इसका नाम क्या है? बुगाटी। और ये वाली तो बहुत ही ज़बरदस्त है। आओ दोस्तों, तुमको मैं अंदर से दिखाता हूँ। वाह, इनका भी कमाल मैंने है। बहुत ही ज़बरदस्त कार है ये। और ये है मैक्वीन। बहुत ही ज़बरदस्त कार है। लगता है मेरी कार रिपेयर हो गई है। वाह, ये तो बहुत ही ज़बरदस्त टायर लगाए हैं तुमने इब्राहिम। वाह, दिखाना ज़रा। अब तो ये बहुत ही रेसिंग कार बन गई है। ये तो बहुत ही कमाल हो गया। और अंदर से भी ठीक करती है। नहीं, अंदर से मैंने बस देखा है। ठीक है, मैं दोबारा आऊँगा तुम्हारे पास। मुझे इसका इंजन दुनिया का सबसे तेज़ इंजन बनवाना है, ठीक है? ठीक है। ओके, चलो अब मैं जा रहा हूँ। थैंक यू सो मच।